हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ काढ़ा, जो कुछ ही समय में बनके तैयार हो जाता है। ठंड के मौसम में सर्दी या खांसी हो जाती है तो ऐसे में काढ़ा पीने से आराम मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए मैंने लिए हैं 5 से 6 तुलसी के पत्ते, 4 लौंग, 7 से 8 काली मिर्च, 1 बड़ी इलायची, 1 तेज पत्ता, 2 हरी इलायची, 1 दालचीनी का छोटा टुकड़ा, 2 इंच अदरक, आधा नींबू। अब नींबू और तेज पत्ता को छोड़कर बाकी सभी को क्रशर में डाल लेंगे और इन सभी को दरदरा क्रश करेंगे। सर्दी के मौसम में काढ़ा जरूर पीना चाहिए। एक तो ये आपकी सेहत अच्छी करता है और साथ में इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। ये देखिए, काढ़े में डालने वाला जो मसाला है वो दरदरा हो चुका है। तो अब मैंने लिया है एक बर्तन जिसमें मैं 4 बड़े कप पानी डाल रही हूँ और साथ में ऐड कर रही हूँ दरदरा पिसा हुआ मसाला और तेज पत्ते को भी ऐसे तोड़कर डाल देंगे। ऐसा करने से तेज पत्ते का फ्लेवर भी पानी में बहुत अच्छे से आ जाएगा। और अब इन सभी मसालों को हम पानी में एक बार इन्हें मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम करेंगे हाई, ताकि इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए। जैसा कि अब आप देख सकते हैं कि एक बॉईल आ चुका है, तो अब मैं लो फ्लेम कर रही हूँ और अब इसे हम 10 से 12 मिनट के लिए काढ़े को पकने देंगे। काढ़ा पकते हुए कम से कम 10 से 11 मिनट हो चुके हैं और इसका पानी भी आधा हो चुका है और काढ़ा बनकर बिल्कुल रेडी है। तो अब इसे हम एक कप में निकाल लेते हैं। मैंने लिया है 1 कप और काढ़े को मैं अब छानकर इस कप में डाल रही हूँ। और यहाँ पे लाते हैं हम एक ट्विस्ट। जैसे आप सभी को पता है कि काढ़े का टेस्ट कैसा होता है और पीने में थोड़ा अच्छा नहीं लगता, तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अनुसार काला नमक, कुछ बूंदे नींबू की, और साथ में 1 टेबलस्पून शहद। और अब इन तीनों को ही अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर किसी को भी काढ़ा पीने में अच्छा नहीं लगता पर वो इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को काढ़े में डाल लेता है तो वो बहुत ही आसानी से पी सकता है, क्योंकि इसका टेस्ट कुछ खट्टा और कुछ मीठा लगेगा। आई होप आपको ये रेसिपी जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।